तो दोस्तों मैं आज आपको एक बहुत इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन देने आया हूँ। तो जैसा कि एम्स सी आर ई हुई थी 25 अगस्त और 26 अगस्त को, जिसकी रिज़ल्ट्स आई थी 23 सितंबर को मे बी। और अभी क्या है कि 1 अक्टूबर को जो एम्स है उन्होंने नोटिस जारी किया है कि जो स्किल टेस्ट वो लेने वाले हैं, जो 5 ग्रुप्स हैं, जैसे कि ग्रुप कोड 2, 3, ग्रुप कोड 34, 37 और ग्रुप कोड 40। तो इन ग्रुप्स के जो भी एग्ज़ाम्स होने वाले हैं वो लगातार 9, 10, 11 और 9 और 13 जो भी अक्टूबर को है ये उन्होंने दे रखा है। और जो सिटी ऑफ एग्ज़ामिनेशंस है वो उन्होंने दे रखा है दिल्ली एनसीआर। तो जिनकी भी रिजल्ट हो चुकी है, जिनकी भी वो प्री क्वालिफाई हो चुके हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है।